अच्छा दिख रहे हैं सब में अलग। अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सभी खैरियत से होंगे। तो चलिए आज नए व्लॉग की शुरुआत करते हैं। नेशनल मार्ट आए हैं, तो ये देखिए मैंने ट्रॉली ले ली और हम अब अंदर जा रहे हैं। देखिए गाइस, ये नेशनल मार्ट जो है इसमें हर चीज़ अवेलेबल रहती है। अगर आप एक बार आएंगे ना, हर चीज़ परचेस कर जाएंगे। हाँ, मैं एक हाउसवाइफ हूँ, तो मुझे तो सिर्फ स्पाइसी चीज़ें ही नज़र आती हैं, मैं वही ख़रीदती हूँ। तो सब लोग यही कहते हैं कि मार्ट में आई हो तो सिर्फ यही लेकर जाती हूँ। मुझे मेरे हस्बैंड को और मेरे बच्चे को और मेरे घर में जो भी बड़े हैं उनको तरह तरह की अलग अलग रेसिपीज़ पकवान बना कर खिलाना बहुत अच्छा लगता है। तो मैं जब भी मार्ट आती हूँ तो स्पाइसी चीज़ें ही उठाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर बहुत सारी वैरायटी के अलग अलग चीज़ें रखी हुई थी। तो देखिए गाइस, ये वाला प्रेशर कुकर बहुत अच्छे वैरायटी में मिला है मुझे, तो मैंने ये भी परचेज़ कर लिया है। हाउसवाइफ होने के साथ साथ मैं अपने घर की बड़ी बहू भी हूँ, तो मुझे बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ रहती हैं। तो मुझे घर में जो भी चीज़ें नहीं हैं वो सब लेना पड़ता है। हमने पूरी शॉपिंग कर ली और हम गए सीधा काउंटर पर बिल पे करने के लिए। फिर हम लोगों ने बिल पे कर दिया और हम निकल गए अपने घर की तरफ। अगर व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। बाय।